हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाला हूँ जस्टिन कफ सिरप के बारे में। अगर आपको खांसी आ रही है सूखी या बलगम वाली, आप स्मोक करते हैं उसके कारण आपको खांसी आ रही है, या किसी भी इन्फेक्शन के कारण खांसी आ रही है, या आपको सर्दी ज़ुकाम हो गया है उसके कारण ही आपको खांसी आ रही है, तो आप इस दवाई का उपयोग कर सकते हैं। बहुत ही फास्ट रिएक्ट करने वाली दवाई है और एक सेफ़ मेडिसिन है। ये मेडिसिन आपको मेरे क्लिनिक में मिल जाएगी। सर्दी ज़ुकाम के अलावा किसी भी प्रकार की बीमारी से अगर आप परेशान हैं तो आप क्लिनिक में विज़िट कर सकते हैं। थैंक यू।